हाँ वो डिस्प्ले क्लियर दिखा रहा था। एक तबेले सीधा रे कंट्रोल ये करना है। हाँ कंट्रोल करने की बात अबे यार आउटलाइन में चल रहा है पूरा बस कंट्रोल किया जा रहा है आदमी कंट्रोल ओ आउटलाइन में चला है। अबे जब वो पार भी कर लिया उतना जब वो वाला नहीं मार पाएगा। अबे मारे उसको बाहर ही चला गया। हाँ अबे इंजन में ना वही है मतलब स्मॉल इंजन है कंट्रोलिंग है लेकिन आउटलाइन में चलेगा तबेले साइड हट ये करना वीडियो अबे तो हट अबे इंजन कार्बोर है अबे वाला पार्ट पूरा खुला है। कर अबे अबे मस्त लग रहा है यार। ज्यादा नहीं उड़ी, ज्यादा नहीं। वो पिंक वाली ये वाला देखिए भारी उड़ेगा। ओ मस्त लग रहा है। जूस लेके आए हो? अबे कंट्रोलिंग ठीक नहीं हो रहा है वो पिंक वाले का क्या चिल्ला रहे? हाँ भाई एक नंबर ताली वाले मत भाई लाइन से चला रहा है इधर उधर क्यों कर रहा है? अबे क्लियर क्यों नहीं दिखाई दे रहा है तेरा? तेरे से बाहर भी तो दे रहा है। देख मेरे को तेरे में फर्क देख क्या जूम किया हूँ मैं भी देख पैसा दिया मैंने पैसा इसका है रेट सही बोला यार ये डायरेक्ट क्या